दोस्तों ये चाइना फूड है। सो आप देख सकते हैं ये लंच टाइमिंग में फूडिंग हो रहा है और ये चाइना फूड आपको हम दिखा रहे हैं। पोटैटो है, चिकन है, राइस है, कैबेज है और ये बिल्कुल मसाला लेस है, यानी मसाला इसमें बिल्कुल नहीं रहता है। ये बॉयल फूड है। सो देखिए कितना शौक से खा रहे हैं। सो गाइज हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब माई चैनल फैसल सीड 786। Thank you for watching. Do like, share.